भारत की उन जगहों पर जहां आज भी रहस्य जीवित है। चलिए हमारे साथ इस अनोखी यात्रा पर। दोस्तों, कहते हैं कि सूर्यास्त के बाद इस किले में कदम रखना मना है। चलो खुद देखते हैं, क्या सच में यहाँ कुछ अजीब है। कहा जाता है कि पूरा गांव एक रात में गायब हो गया था। क्या हम कुछ महसूस कर पाएंगे? लोगों ने यहाँ बिना सिर के बच्चे को चलते देखा है। क्या आज वो हमें दिखेगा? भाई, जो भी था, अब वापस चलते हैं। अगली बार और बड़ी तैयारी के साथ आएंगे। क्या आप इन जगहों पर जाने की हिम्मत करेंगे? कमेंट करें।